कि करह न है एक ठागर कठ बंदनी है अनले लेफिट के लिए देश इतम है कि शन आबाम पिर past कम बिलकुल टरीकर से कर रही पर 합니다 कितनी सीटों पर स्भी यहार शीम गर बता देग系 चैब लोगम करने चिए सब यहिल, नवस्कार में राम प्रिंस मिस्रा है और आप एक निश्टन्टी फोर देख रहे हैं इंडिया गडवंतन में जो सीट सीरिंग को लेकर अभी कुछ विवाद चल रहे हैं उसको लेकर अब जो है किलियर होता हुआ साप दीख रहा है अब लोग बात करेंगे राजत के मूख फरवक्ता है सकति शिंग्यादव सीट शेरिंग को लेकर आप लोग क्या करें रहा है वह जल सा समय आप लोग के माध्यान से पिपल डॉमिन में चीज़ों को दे देंगे कि स्फेक कहीं कोई अलग क्या बात उंए है अडिलोज के लिए है देसित में है लोगतंस विदान के हीत है शान अवाम नोजवान के हीत में अधिसलमें एक ने सब काम बिलकुल मुकमल तरीके से चल रही है तो आपने सकतियादव को सुना, उन्होंने कहा कि इंडिया गटवंदन जल्द, 400 सीटों पे लड़ने का काम करेगी, और बिहार की एकर हम लोग बात कर लेते हैं, तो 40 का 40 सीट इंडिया गटवंदन जीतेगी, और राजत कितने सीटों पे लड़ेगी, वह हम लोग आने वाले समय में, एक से दो दिनों में जो है, प्रेस लेकिन हम लोग लोगों का एक ही मुद्दा रहे का रोजगार बना नोकरिया नोकरियां देंगे रोजगार देंगे हम लोग विकास की बात करेंगे शिक्षा की बात करेंगे तमाम चीजों को लेकर जो है सक्तियादव उन पर जो है बोले हैं और साथी साथ उन्होंने का जो पहले खुन चूसलो उसके बाद उनको रहात दे दो लेकिन अभी 2024 का लोग सवाचुना है ऐसे में जनता बेकूप बनने वाली नहीं है और जनता जो है अभी इंडिया गटवंदन के साथ है और साथी साथ जो अभी खुन चूसले की बात है वो दो रुपया कम करने से जनता क की हित नहीं होगी लेकिन जब इंडिया की सरकार बनेगी या इंडि गटवंदन की सरकार बनेगी तो हम लोग जो है समाज के हित के लिए लोगों की हित के लिए और जो ब्यक्ति है उनके हित के लिए रोजगार के लिए नौकरी के लिए तमाम चीजों के लिए जो हम लोग प्रयासरत रहेंगे और आप लोगों ने देख़ा होगा जनलोगों ने काम करके दिखाया है वो 17 साल में नहीं हुआ साथ भाजपा को उनहोंने जोर udah our हमला किया है उनका साथ था तरफ एक रहार भाज पाइएगी और हम लोग केंदर बैठने जा रहे और जब हम लोग केंदर में बैठेंगे तो रोजगार की बात करेंगे शिक्षा की बात करेंगे तमाम चीजों को लेकर हम लोग जो है नजर बनाए रखेंगे और फिराल इस वीडियो मित्रा ही आपकी क्या परतिक्रिया होगी हमें कमेंट ओक्स में झाल झाल